ये हैदराबाद न्यूज़ है। ये हैदराबाद में चंद्रान गुट्टी की तरफ अलजुबेल कॉलोनी बोलते हैं इसे। यहाँ पर पानी इतना आ गया है कि लोग घरों में रहना मुश्किल हो गया, लोग परेशान है हाल है। तो भाई लोग, आप लोग भी इसके लिए क्या बोल सकते हैं आप लोग? ये देख लोग कैसा इसमें पानी में रह रहे, बस अल्लाह ही जानता जी। पानी में क्या है देखिए, अब लोग तीर रहे हैं यहाँ पर। ये हैदराबाद में पानी है, ये हैदराबाद का पानी है आज का चंद्रान गुट्टे का। तो आप कुछ बोलना चाह रहे भाई? जी भाई, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। आप देख सकते हैं भाई कितना पानी है, पूरा घर में घुस गया। और जो है लोग बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं इधर। पब्लिक भी देख सकते हैं आप कितनी है। पब्लिक को भी दिखा दो जी, ऊपर भी दिखा दो। देख लो भाई, हर घर में पूरा जो है इतना कि नुकसान हो गया इधर लोगों का। इतना पानी है, इतना नुकसान हो गया है लोगों का। आप देख सकते हो उधर दिखाइए, जहाँ बोला बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो गया इधर लोगों का। पूरे घरों में पानी है, घर के लेडीज़ इधर से सब बाहर दूसरे जगह चले गए। कोई बच्चे नहीं है, कोई नहीं है, घर पूरे खाली हैं। बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, कोई काम नहीं है इधर। कितना पानी इधर आके जमा हो जाता है, किसी को ख्याल नहीं है इस बात का, कोई फिक्र नहीं है। हाँ बोलिए। और आप इसके लिए कुछ कमेंट करना चाह रहे हैं? अल्लाह से दुआ करता हूँ कि बस अल्लाह खैर करे इस चीज़। जी भाई, और बोलिए भाई। और पब्लिक देख सकते हैं आप उधर भी कितनी है। ये कौन सा एरिया है? ये चंद्रान गुट्टा आश्रम अलजुबेल कॉलोनी है ये। जी देखिए आप कितनी ट्रैफिक क्राउड जमा हो गई। और इधर पानी देख सकते हैं आप। ये इतनी ट्रैफिक क्यों है यहाँ पर? पानी की वजह से इतनी ट्रैफिक है, आप देख सकते हैं इधर। कार जो है देखिए आप, कार को बताइए। जी भाई, तो इसके लिए कुछ करेंगे आप? इसके लिए अल्लाह से दुआ करेंगे भाई। नहीं, आप इसमें कुछ मेहनत करेंगे? इसके अंदर कुछ मेहनत नहीं कर सकते। मेहनत करने से ISO वाला भी इसके अंदर डूब जाएगा भाई। बाइक देख सकते हैं आप बाइक को देख सकते हैं कितने डूब गई बाइक। दिखाइए बाइक, जूम करिए, जूम करिए, देखिए आप बाइक कितने डूब गए हैं। इधर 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 सामने दिखाइए, इधर देख सकते हैं। यहाँ सामने भी आप कि लोग कितना डूब गए हैं। वो उधर देखिए आप, अंदर आदमी लोग पूरे इधर परेशान हाल है। चिच्चा लट डाल रहे हैं इधर कुछ निकालने के लिए। पानी घुस गया तो चिच्चा लट डाल रहे हैं कुछ निकालने के लिए। देख सकते हैं आप ऊपर, ये देखो लट डाले। लट से कुछ भी नहीं होता इसके? हो जाता, हो जाता। आप यहाँ के थे चंद्रान गुट्टे के? जी भाई, आपको कैसा दिख रहा? अच्छा दिख रहा। दोनों को यादें तो लड़बड़ा हो जाता है। यूट्यूब पे डाल हाँ भाई, अभी जा रहा हूँ। इंस्टाग्राम में डाल दो, इंस्टाग्राम में नहीं डाले कहीं को बोलो मसला कर देते पब्लिक को लियो जी, पब्लिक को लियो। भाई ये क्या टाइम पे पानी पड़ा है? 1 बजे से स्टार्ट हुआ। 1 बजे से पानी पड़ रहा है। 5 बज गया, 1 बजे से 5 बजे तक खाली नुकसान कल से रुके हुआ पानी है। जी भाई, खाली नुकसान का सामना कर रहे हैं यहाँ की आवाम। भाई बड़ा कुछ आदमी चाहिए जो ये जिम्मेदारी से काम को पटा सके। वो देखिए, वो लोग अंदर भीग रहे हैं और ये लोग यहाँ तीर रहे हैं यहाँ पर। क्या तीर नहीं रहे यार, उनका फैमिली अंदर परेशान है। ओ आई एम सॉरी ब्रदर, उनका फैमिली पूरा परेशान है अंदर। वो लोग को बचाने के लिए ये लोग जा रहे हैं। पब्लिक का लियो यार, पब्लिक का लियो। नाले के लिए नाला देगा तो बोरा न दे तुम। क्या बोले? नाला नाला मारे तो आ जाते। इधर सामने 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 अंकल आ रहे हैं इधर, बहुत ही परेशान है। पूरे अलजुबेल की तकलीफ उठा रहे हैं। भाई आपकी क्या फंसी हुई है यहाँ? सबर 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 भाई आपकी क्या फंसी हुई है यहाँ? आपकी कार जो है फंसी हुई है। कार फंसी हुई है, हमारी कार फंसी हुई है भाई। तो अब कुछ आप इसके लिए कुछ करेंगे? हम कुछ भी नहीं करते। सालर में पानी क्या, गाड़ी को उठा के निकालना है सालर में। चलो भाई, चलो भाई, यूट्यूब पे इरफान में भी, इरफान में भी। अरे इनको लियो जी, इरफान में भी। भाई ये लाइव टेलीकास्ट चल रहा है भाई। सर आप बोल सकते हैं? अरे भाई बोल सकते हैं सर आप? ये देखो आप देख सकते हैं कितना पानी कम है मेरे भाई। हम वहाँ कमर के
ऊपर है, वहाँ जा रहे हैं ना, वो जो कार दिख रही है, कार के अंदर तो और ज्यादा पानी है वहाँ पे। सुन कर हाँ, मेरे घर के गलियाँ जितने भी गलियाँ है ना, ये 7वीं गली में जाहिद भाई की दुकान के वहाँ गली में, उससे पहले के गलियों में तो यहाँ तक पानी। अरे उधर लियो जी आदमी को चार हेलो भाई, भाई की गाड़ी चले गई। कितने लाख की थी भाई गाड़ी आपकी? 2.5 लाख की थी होंडाई, 2.5 लाख रुपए की होंडाई थी। उधर लियो 2.5 लाख रुपए की होंडाई थी। बहुत तकलीफ के साथ में जो है हम आमना सामना कर रहे हैं देश का, अल्जुबेल कॉलोनी का। तो देख सकते हैं भाई, जूम करो चल रहा। भाई एमसीएच वालों को कंप्लेन करे नहीं करे? अरे भाई नाला देखिए एमसीएच वालों को कंप्लेन करे? अभी 1 घंटा हो गया, अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया। आदमी मरने के बाद एक्शन पे आते हैं यहाँ के लोग। देखिए आप।